बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आपको खांसी होती है तो आप कहते हैं आई हैव कफ। नाक बह रही है आप कहते हैं आई हैव रनिंग नोज। आई हैव हेडेक, सर में दर्द हो रहा है आई हैव हेडेक। कमर में दर्द है आई हैव बैक एक। दांत में दर्द है आई हैव टूथ एक। और अगर आपके पेट में दर्द हो रहा है तो आप कहते हैं आई हैव स्टमक। Remember these things. Whenever you have pain, you have to explain toothache, backache, stomach, headache, running nose, and have cough. Thank you.